Hi, this is Shikha from NewsBytes, and I have Pramod with me. Today we are going to interview Mr. Sunil Gupta and Ms. Sunetra Choudhury. Sir, I can't possibly introduce you. There are just so many adjectives, so it's best if you introduce yourself. Yeah, I am Sunil Gupta. Basically, I worked at Tihar for 35 years. I joined the service in the year 1981 and leave the job after retirement in July 2016. So almost 35 years I spent there. Mm-hmm. I was legal advisor with Tihar Jailor. Yeah. So over to you. I'm a journalist. I've been a journalist for the past 2 decades. When I first started, I was with the Indian Express. That's when I met Sunil Gupta. And I spent a lot of time in TV, and now I work for a newspaper. So, sir, to begin with, Tihar is a dreaded place, you know. And when I read your book, to mujhe samajh aaya ki jitna outsiders ke liye dreaded hai, utna hi insiders ke liye bhi hai, you know. Even jailers, you know, they seem depressed. Unko, like you mentioned, ki unko promotion nahi chahiye. They have complete apathy towards the prisoners. They're almost not interested in their jobs. But you, on the other hand, were different, you know. Like you said, you had a very romantic idea about your job. So my question to you is, I have 2 questions. First, why did you in the first place leave your railway's job? And then when you left that job, could you see the life, how it's gonna unfold the next 30 years of your life? Basically, you know, I kept on changing my job. I joined the prison services as assistant superintendent, or ASP you can say. And thereafter I was promoted to deputy superintendent, and then finally I settled for law officer in 1996. And I retired in 2016 as legal advisor after promotion. So basically, you know, Tihar is the place where you are meeting the negativity. Sure. Basically, you know, everybody is negative. Prisoners are negative because of that negativity. They have committed the crime, they have come to the jail. So our job was to mitigate that negativity to the extent possible into the positivity. So for that we are having different tools which we will discuss later on. So my job was to create in the prison, to create these vocational training courses. This was my work to do there, to create job avenue, to keep them busy in the positive work. So there are some staff member who become negative by inheriting this negative environment. But I kept my positivity alive and did the work to my best possible. But 35 years pehle aapko pata tha ki aapki life aise unfold hogi, you know. Basically, देखें क्या है कि जब मैंने ज्वाइन किया जेल की सर्विस को, तो उस टाइम पे तो बहुत ही ज़्यादा ये नेगेटिव होता था. बहुत ज़्यादा नेगेटिव ऐसे होता था कि जैसे मैंने ज्वाइन किया, एक ना हमें एक जज्बा था कि एक पुलिस जैसी, एक पैरामिलिट्री फोर्स जैसी जॉब में काम करना, वर्दी वाली उसमें जॉब करना, वो हर एक यूथ को होता है कि पुलिस बनना है. तो उसमें जब वो किया था, तो उस टाइम पे ऐसा होता था कि जब हमने ज्वाइन किया तो लोग बताते थे कि जो जेलर है वो छुपता फिर रहा है, क्योंकि किसी प्रिजनर ने जो है उसको धमकी दे दी है, तो वो अपना और फैमिली के साथ जो है छिप रहा है. पर मुझे पता नहीं क्या ये था कि मेरे साथ ऐसा नहीं होगा, क्योंकि आप जैसा आपका सलूक होता है वैसे यू गेट द सेम थिंग. तो मेरे शुरू से मतलब मेरी ये बिलीव थी, बहुत रिलीजियस फैमिली से था मैं, तो हमें यही सिखाया गया था कि जो चीज़ आप दोगे वही आपको वापस मिल जाएगी. तो मुझे था जब मैंने इनको टेंशन देनी नहीं तो मुझे टेंशन क्यों मिलेगी, तो उसी बिलीफ पे मैं जो है आगे चलता गया. सर, माय नेक्स्ट क्वेश्चन टू यू इज,
it seems life Tihar mein runs at a different pace, which is true for most prisons, I think. Hmm. And in that sense, you know, agar stationery ki baat karein, like you have mentioned, that was a contraband. Phone calls for the longest time allowed nahi the. Hmm. And bahut dheere reforms aaye. So, aapko lagta hai ki reforms aa rahe hain, or are we doing enough for prisoners rehab? Basically, pehle to dekhe, hume ye na understand karna padega ki reforms hote kya. Reforms hota hai ki agar aap kisi ko uski jo entitlement hai, wo aap de rahe ho. Hmm. To ye bhi ek tarah ka bahut bada reform hai. Jo jail manual kehta hai ki these are his entitlements. If you are giving those entitlements, this is very big reform. Secondly, क्या है कि prisoner को जो है होता है कि उसको बचा के रखना, जैसे habitual prisoner हैं, क्योंकि habitual prisoner आप लगाएं 5-10% के करीब होते हैं जो जेल में होते हैं, तो उनसे बचा के रखना ताकि इनको नेगेटिव इफेक्ट उनसे ना मिले. तो ये चीज़ हमने करनी होती थी. तो रिफॉर्म्स में ये है कि अगर आप उसको सब चीज़, क्योंकि मैं एक चीज़ मैं सोच के गया था कि मैं गलत काम नहीं करूँगा. ये मेरा शुरू से एक जो मेरे को नौकरी मैंने ज्वाइन की थी, तो मेरा शुरू से था कि मैंने गलत काम ना करना है, ना करने देना किसी को. तो जब आपका ना खाऊंगा ना खाने दूंगा जो भी है, मतलब ये तो आजकल बड़ा पॉपुलर हो गया. तो जब उससे गए थे, तो इवन दो कि व्हेन यू आर वर्किंग देयर सो मेनी एनिमी बिकॉज दे डोंट वांट ऑफिसर लाइक मी, देयर सो मेनी एनिमी, बट आई मेक थ्रू माय वे एंड अल्टीमेटली आई वाज सक्सेसफुल. सर, अब बुक के टाइटल पे आते हैं. आपने ब्लैक वॉरंट नाम से लिखा है, अभी निर्भया केस फिर से चर्चा में है, ब्लैक वॉरंट पर फिर चर्चा हो रही है. तो मैं आपसे समझना चाहूँगा कि ब्लैक वॉरंट होता क्या है, और आपने जैसा बुक में लिखा है कि कई जज भी इसे इशू करने से डरते हैं या बचते हैं, और एज ए जेलर आपको जो ब्लैक वॉरंट है वो इशू करवाने में क्या क्या चैलेंजेस आते थे? देखिए, क्या है, ब्लैक वॉरंट इशू करवाने में कोई चैलेंज नहीं होता. उससे पहले जस्ट आपको बस ये होता है कि उसने सारे अपने एवेन्यूज, जो कोर्ट के एवेन्यूज जो है, अगर पूरे कर लिए, मर्सी पिटीशन रिजेक्ट हो गई है, तो आपको ब्लैक वॉरंट इशू होता है. ब्लैक वॉरंट का मतलब ये होता है कि जज एक वारंट इशू कर रहा है जिसमें कि वो फांसी की तारीख जो है, फांसी की तारीख और टाइम फिक्स कर रहा है. क्योंकि एक तरह का ये एक काला एक्ट आप कह सकते हो, कि काला एक्ट होता है कि आप किसी को फांसी देने जा रहे हो. अब देखो, ब्लैक इस फांसी में हर एक चीज़ काली होती है. फांसी में जब उसको आखिरी टाइम पर लटकाते हैं, वो भी उसको काले कपड़े पहन के लटकाते हैं, उसके सिर पर जो रुमाल डालते हैं वो काले रंग का होता है. तो इसकी हर एक चीज़ इसके साथ, और इसमें ब्लैक हाशिया होता है, इसलिए इसको ब्लैक वॉरंट कहते हैं. ये CRPC में जो है इसका ये प्रोवाइड किया गया है, इसका परफॉर्मेंट जो है वो CRPC में प्रोवाइड किया गया. तो ब्लैक वॉरंट जो इशू करते हैं, जो ट्रायल कोर्ट जिसने सजा दी होती है, एक्चुअली जब मौत की सजा दी जाती है, मौत की सजा डिस्ट्रिक्ट जज नहीं दे सकता. डिस्ट्रिक्ट जज अगर देता है तो उसको हाई कोर्ट से उसको कन्फर्म करवाना पड़ता है, तभी मौत की सजा आगे इम्प्लीमेंट हो सकती है. तो जब ये मौत की सजा जो है, जब जज ने दे दी, उसके बाद नेचुरली जैसे एक है कि मरता क्या ना करता, तो जो भी प्रिजनर होता है, चाहे गरीब से गरीब हो, चाहे अमीर से अमीर हो, वो पूरे एवेन्यूस अपने जो है वो करता है, एक्सप्लोर करता है और सुप्रीम कोर्ट तक जाता है. मर्सी पिटीशन मैंने देखा, सभी ने लगाई है. कोई भी ऐसा प्रिजनर नहीं था जिसने मर्सी पिटीशन ना लगाई हो. जब मर्सी पिटीशन वगैरह की सब ये चीज़ हो जाती है, तो उसके बाद जो है, जो जेलर होता है, जेलर मीन्स आप उसको कह सकते हैं सुपरिटेंडेंट जेल जो होता है, वो कंसर्न ट्रायल कोर्ट के पास जाता है. उनको जाके कहता है, एक एप्लीकेशन देता है जिसमें कहते हैं कि इसने सारे जो ये एवेन्यू इसने जो है ऑलरेडी वो कर लिए, एक्सप्लॉयट कर लिए हैं, तो अब आप इसके लिए जो है एक यू इशू डेथ वारंट फॉर दिस पर्सन, दैट इज कॉल्ड ब्लैक वारंट. सर, आपने बुक में कस्टोडियल डेथ और सोलिटरी कन्फाइनमेंट पे काफ़ी बात किया, सोलिटरी कन्फाइनमेंट पे सबसे ज़्यादा बात किया, तो मैं आपसे इन पे व्यू जानना चाहूँगा कि सोलिटरी कन्फाइनमेंट और कस्टोडियल डेथ पर आपके क्या व्यूज़ हैं, क्योंकि कस्टोडियल डेथ का जैसे आपने डेटा दिया है कि 17-18 में 1600 से ज़्यादा कस्टोडियल डेथ हुई, तो इन पे आपका क्या व्यूज़ है? देखिए, जो कस्टोडियल डेथ है, जितनी भी होती हैं, अब इस कस्टोडियल डेथ को आप दो उसमें डिवाइड कर सकते हैं, एक नेचुरल और एक अननेचुरल. नेचुरल तो ये है कि
उसने बाहर भी अगर होता तो शायद मर जाता वो किसी को, क्योंकि देखें आप 80% हमारी जो प्रिजन पॉपुलेशन है, इनफैक्ट आप तो 90 तक शायद ये कह सकते हैं, दे कम फ्रॉम द लो इकोनॉमिक स्टेट ऑफ द सोसाइटी। यहाँ पे इनको बेचारे जहाँ रह रहे होते हैं नशा आम होता है, बीमारियाँ इनको कई तरीके की होती हैं, और कई लोगों को तो ये भी नहीं पता होता कि किन किन बीमारियों से ग्रस्त हैं। जब जेल में आते हैं तो उनका जब फर्स्ट मेडिकल एग्जामिनेशन होता है तब उनको पता लगता है कि उनको इतनी बीमारियाँ लगी हुई हैं। टीबी बड़ी आम बात होती है, तो जो ऐसे उसमें मर रहा है, बेशक देखें जेल में आते हैं टेंशन तो होती है, अब टेंशन से वो कई बीमारियाँ एग्रावेट भी हो जाती हैं। तो एक अगर जो टेंशन से एग्रावेट बीमारी भी मर गया तो उसको तो आप कहेंगे नेचुरल डेथ। अननेचुरल डेथ होती है कि अगर किसी ने सुसाइड कर लिया या किसी ने जो है उसका मर्डर कर दिया, तो इसको अननेचुरल डेथ कहते हैं। पर अनफॉर्चुनेटली अब ये अननेचुरल डेथ भी जो है काफ़ी बढ़ रही हैं। इवन तो उसमें एक पहले बड़ा अच्छा एक डिसीजन हुआ था, CRPC में अमेंडमेंट हुआ था कि हर एक इस कस्टडी की डेथ को जो है जुडिशियल मैजिस्ट्रेट जो है वो इंक्वायरी करेगा, ये देखने के लिए कि स्टाफ की कोई इसमें वो नेगलिजेंस तो नहीं है या स्टाफ के उसके ऊपर तो नहीं ये इसको मारा गया। पर धीरे धीरे इसको भी जो है वो डाइल्यूट कर दिया गया। अब उसमें ये हो गया है कि NHRC नहीं बल्कि एक उसको क्लैरिफाई करते हुए कहा है कि सुपरिटेंडेंट जेल जहाँ चाहेगा वहाँ पे तो जुडिशियल इंक्वायरी करवा सकता है, अगर वो नहीं चाहेगा तो आप SDM की इंक्वायरी से जो करेगा, SDM जो कि एक आप लगाएं एक सुपरिटेंडेंट से लोअर ग्रेड पे होता है, एक डिप्टी सुपरिटेंडेंट के ग्रेड के बराबर जिसका स्केल होता है, और जो बाहर में कभी उसके अंडर ही उसने काम किया होता है, जब दिल्ली गवर्नमेंट से जो डेपुटेशन पे आते हैं तो उस आदमी से आप ये सोचें कि वो अपने बॉस के खिलाफ जो लिख के दे देगा तो बड़ा वो सोलिटरी कन्फाइनमेंट पे भी मैं चाहूँगा कि आप थोड़ी बात करें। देखिए सोलिटरी कन्फाइनमेंट वैसे तो लीगली स्पीकिंग सोलिटरी कन्फाइनमेंट खाली जो जिसको डेथ सेंटेंस होती है जब ब्लैक वारंट इशू हो जाता है तो उसको आप सोलिटरी कन्फाइनमेंट में रख सकते हैं। पर CRPC में पहले सोलिटरी कन्फाइनमेंट जो है एक मेजर पनिशमेंट, दिस वाज वन ऑफ द पनिशमेंट सोलिटरी कन्फाइनमेंट, उसको जो है सुप्रीम कोर्ट ने जो है अल्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशन करके उसको जो है ऑलरेडी वो पेज से IPC के उससे निकाल दिया। पर होता क्या है कि जब प्रिजनर है, सपोज दो प्रिजनर ने झगड़ा किया, हमारे यहाँ क्या करते हैं कि दो प्रिजनर ने झगड़ा किया तो जो हमें लगता है ना कि जो जिसने ज़्यादा झगड़ा किया है हम उसको उठा के कहते हैं कि हम सेग्रीगेशन में रख दिया। सेग्रीगेशन में वो एक सेल होती है जिसमें उसको रख देते हैं, तो वो भी एक तरह की सोलिटरी कन्फाइनमेंट होती है क्योंकि आप उसको किसी से मिलने, सोलिटरी कन्फाइनमेंट का मतलब ये है कि आप उसको किसी के साथ मिलने नहीं दे रहे, आप उसको दिन के टाइम पे खाना नहीं खाने के लिए बात किसी और से बात नहीं करने दे रहे, उसको सोलिटरी कन्फाइनमेंट कहती है। तो हम ऑफिशियली तो नहीं पर शायद अनऑफिशियली हम बहुत लोगों को सोलिटरी कन्फाइनमेंट दे देते हैं। आपने 3 दशक से ज़्यादा तिहाड़ में काम किया था, जब आप गए थे तब अलग समस्याएं होंगी, जब आप निकले तब उनमें से कुछ दूर हुई होंगी और कुछ अब भी हैं, तो आपने क्या एक्सपीरियंस किया है कि क्या आप तिहाड़ एक पहले से बेहतर जगह है बनी है? हाँ पहले से बहुत बेहतर है। जब मैंने ज्वाइन किया था उन दिनों में क्या होता था कि जिसको भी लाइफ इम्प्रिजनमेंट होती थी उसको फेटर्स में रख देते, फेटर मीन्स बेड़ियों में रख देते थे। एक बंदा वैसे इतना दुखी है उसको आप फेटर्स में रख देना, फेटर्स में क्यों रखते थे कि वो सुसाइड ना कर ले। इसका मतलब ये कि उस टाइम पे जो है ये जेल के अंदर जो है नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा होती थी कि जिसको लाइफ होती थी वो अपना सुसाइड करने की कोशिश करता था, उससे बचने के लिए ये उसको फेटर्स में रखते थे। तो आजकल वो वाली बात नहीं है। उस टाइम पे मैं देखता हूँ जब मैंने ज्वाइन किया था मैंड्रेक्स की गोली होती थी जिससे नींद आ जाती है। प्रिजनर्स क्या करते थे, दिन में हम देखते थे इकट्ठे खेल रहे होते थे, शाम को बैठे बैठे वो एक दूसरे को ब्लेड मार देता था, पता लगता था क्यों हुआ, वो कहते उसने मैंड्रेक्स खा ली थी, मैंड्रेक्स में आके वो ऐसी दुर्घटनाएं बहुत होती थी। और कई बार तो हमें ऐसा हो जाता था कि हफ्ते में 7 दिन जो है हूटर चलता रहता था जिसको अलार्म कहते हैं, कि 7 दिन वो चलता रहता था, जिस दिन अलार्म नहीं बजता था हमको लगता था कि आज बड़ा लकी डे है कि आज रात को अलार्म नहीं बजा। नहीं तो हमें कभी कोई प्रिजनर जाके किसी उसमें छुप जाता था, पेड़ में छुप जाता था जाके, कोई प्रिजनर जाके पानी के खाली टैंक में छुप जाता था, हम ढूंढते रहते थे उनको,
या वो ब्लेड मार देते थे एक दूसरे को, इवन मर्डर तक हो जाते थे यहाँ तक। तो मुझे खुशी है कि जब मैंने वो चीज़ छोड़ी है, तिहाड़ छोड़ी है, तो ये चीज़ें बहुत होती हैं। ये नहीं कह रहा मैं कि नहीं होती, ये चीज़ें बहुत कम हो गई। सर, आपकी बुक में एक अंडरलाइन थीम मुझे ये लगी कि आप यू कैन सेपरेट द सिनर फ्रॉम द सिन। आपने अफजल गुरु के बारे में भी बोला कि जिसमें आपने मेंशन किया कि शायद ही डिडंट डिजर्व द पनिशमेंट ही गॉट, या फिर आपने निर्भया केस में राम सिंह के बारे में बोला कि उन्होंने सुसाइड नहीं करी एंड यू हैव रीजंस टू बिलीव कि उनको मारा गया है। तो सर, मेरा क्वेश्चन आपसे, आपने ये भी बोला कि मकबूल भट्ट के गोस्ट, यू कांट बिलीव कि उनके गोस्ट भी किसी को यू नो परेशान कर सकते हैं तिहाड़ के अंदर। सो इन ऑल ऑफ दिस आई थिंक आपका कंसर्न ये था कि रूल्स फ्लाउट हो रहे हैं, कि सिनर को पनिशमेंट मिलना चाहिए लेकिन रूल्स नहीं फ्लाउट होने चाहिए। सो वॉक अस थ्रू दैट। देखें, यू जस्ट सी व्हाट महात्मा गांधी हैज सेड। ही हैज सेड दैट यू हेट द सिन नॉट द सिनर। बट इन राम सिंह केस आई फाउंड एग्जैक्टली अपोजिट। दे वर नॉट हेटिंग द सिन, दे वर हेटिंग द सिनर। So I think that was bad. Plus I have written in the book that isn't it natural? Itne nuanced views, itne complex views logon ke nahi honge. So people are bound to hate the sinner also. They are bound to hate the sinner. But you know, you must see your position. Right. When you are the jailer, when you are the director general prison, it is your primary duty to save that person who is your guest. Right. Like you keep saying they are the family. Like a family. Even our rules say, our rule book say that jailer is the host and prisoner is the guest. Okay. So you must not maltreat your guest from which you are earning your livelihood. Right. And your first duty is to save the prisoner, to keep him in the safe and secure custody. Right. If you are not keeping that person, you know that he could be killed by someone else, some other prisoners. And if you are not keeping that person in the safe custody, so you are violating your own duty norms. You are violating the jail manual. Right. So that was my concern that I have written here. So what are your views about that? You know, Ram Singh being judged. And it is natural. As a woman, I'm sure, you know, must be very gut-wrenching for you to even write about it, isn't it? Well, it is. But, you know, this book wasn't about what I thought. It was basically telling his story. My job was to be the kind of, to one, bring that to light. Second, use my journalistic skills to make sure that people saw it in the right kind of context. And what was the context? The context was at that time, it wasn't like he was giving you the view in the book from inside what was happening. But it's important for the reader to have like a holistic idea, right? So the holistic idea was making them aware of what was happening at the time outside, you know, the kind of outrage that was happening. Also making them aware of what are the laws, what are the things that people are. So that was my job really. And obviously even at that time when it happens as journalists, you know, we can't be reacting as regular people who say, chalo achha hua, matlab he's not a, you know, he's such a horrendous man. He's like pure evil. So it's good that he is, whatever happened to him. The fact is that, you know, the laws are very clear. You have to protect someone and they are, you know, they're innocent till proven guilty. And I think even as even the victim's mother, she needed full justice. So for full justice, it's important to get to the bottom of what all he did, which is something, you know, he didn't. I mean, he was just in jail for 3 months. And what Sunil Gupta exposed was the fact that he was murdered, you know. So these are new lights. So that's the role I played, you know, the fact that it's important to remember in this chaos when everybody is baying for blood, that our laws is very clear and our laws say that everybody should get justice. But that's not even the case with the jailers, right? I mean, you wrote in the book also that unko sabke saath nahi dalna chahiye tha Ram Singh and all, yeah. Ko, but that rule was not followed again. Yes. Basically, you know, our rule position is that we are having high security zones. We are keeping the prisoner who needs security
or who are security threat to others. Right. So my viewpoint was, I was simply advisor to the DG prison. I told her that we should keep such these five in the high security wards. But she was totally unmoved. She was totally unconcerned. So basically, you know, someone may have done very this horrendous this crime, but as a jailer or as a director general, you are also required to perform your duties. Right. Why you are not performing your duties? And your task is to reform the prisoner. Right. If you will start hating the prisoner because he is committing very heinous offense, then how can you reform that one? And sir, one thing which also stood out for me was jo aapne likha ki Mrs. Gandhi ke murderers ke liye, they also deserve to eat dry fruits in the prison. Hmm. You know, so tell us more about that. Basically, you see ki this medical condition, fitness of the prisoner, is also one of the basic concern for the jailer. If someone is sick or if someone requires this diet on the medical advice, on the jail doctor advice, that is the jailer duty to procure that and give it to the prisoner. Like in the case of Satwan Singh, I distinctly remember that doctor wrote that he need these almonds and so many other things, dry fruits. So we were providing him the dry fruit from the government funds. Right. Basically, we have to obey the medical advice. Our manual say that the jail superintendent has no option but to obey the medical officer advice in the best interest of prisoner health. So since he was this Satwan Singh, he was having bullet embedded in his body, so he was being provided this healthy diet. Right, right. Yes. Sir, ek jo book padhne mein pata chalta hai ki jo Tihar mein ameer aur gareeb ka jo antar hai wo aur gehra ho jata hai. Aapne likha hai ki President V.V. Giri ke jo doctor the unhone apni patni ko marwaya aur unke jo qaidi the wo last time tak ye bol rahe the ki agar hame acche vakil milte to shayad hum bach jate. और दूसरी तरफ आपने लिखा है कि मनु शर्मा या सुब्रत सारा जैसे लोग हैं उन्हें जेल में सारी फैसिलिटीज़ मिलती हैं जो उन्हें लगभग बाहर भी मिलती रहती हैं. तो आपको लगता नहीं कि इन सब चीज़ों से जो जेल का कॉन्सेप्ट है उस पर ही सवाल खड़े होते हैं? देखें, अब देखें, हम सवाल खड़े कर सकते हैं. इवन सुप्रीम कोर्ट ने सवाल खड़े किए हैं इस बात के ऊपर. सुप्रीम कोर्ट ने कई सारी जजमेंट में कहा है कि आप अमीरों को अलग, ये आप इसको अलग डाइट देते हो और गरीबों को अलग डाइट देते हो. मैं आपको बताता हूँ, ये रूल पोजीशन है. रूल पोजीशन ये है कि पहले तिहाड़ में भी बी क्लास और सी क्लास होता था. बी क्लास प्रिजनर, सी क्लास प्रिजनर. बी क्लास उनको दी जाती थी जो इनकम टैक्स पे ही होते थे या जो ग्रेजुएट होते थे. वाइट कॉलर? नहीं नहीं, जो ग्रेजुएट होते थे. मतलब बेशक उसने मर्डर भी किया है तो उनको बी क्लास मिलती थी और सी क्लास बाकी को मिलती थी. अब आप देखेंगे कि अगर आप तमिलनाडु में जाएंगे या इधर सदरन स्टेट्स में जाएंगे, वहाँ पे ए क्लास भी है. ए क्लास देते हैं पॉलिटिकल, जो जिसको वीवीआईपी ट्रीटमेंट कहते हैं, और जो बी क्लास होती है वो ग्रेजुएट, और जैसे मैंने आपको बताया वो सी क्लास, एक कैटल क्लास आप कह सकते हैं कि कैटल क्लास होती है. तो ये डिस्पाइट सुप्रीम कोर्ट ने राकेश कौशिक वर्सेस दिल्ली एडमिनिस्ट्रेशन के केस में यहाँ तक कहा है कि हमें समझ नहीं आता कि ये क्लासिफिकेशन क्यों किया हुआ है जेल के अंदर, जबकि कोई पढ़ा लिखा है अगर वो क्राइम कर रहा है उसको सीवियरली ट्रीट करना चाहिए बनिस्बत जो अनपढ़ है. पर यहाँ पे जो पढ़ा लिखा है उसको आप, या इनकम टैक्स पे ही है उसको आप वीआईपी ट्रीटमेंट दे रहे हो, बाकी को नहीं दे रहे. सुप्रीम कोर्ट की इस रिपीटेड ऑब्जर्वेशन के बाद, सुनील बत्रा के केस में भी उन्होंने किया था और राकेश कौशिक के केस में भी किया था, स्टेट्स ने, क्योंकि ये स्टेट सब्जेक्ट है तो स्टेट्स ने जहाँ अपनी चलानी होती है तो वहाँ पे उनके लिए सुप्रीम कोर्ट या कोई चीज़ मायना नहीं रखती. तो ये अनफॉर्चुनेटली ये क्लासिफिकेशन अभी भी एग्जिस्ट करता है, लीगल क्लासिफिकेशन है, जिसमें कि अमीर लोग जो है उनको सब कुछ मिल रहा है, जो गरीब लोग हैं वो ऐसे पड़ेंगे. आपने मनु शर्मा का जिक्र भी किया है कि उनकी फैमिली ने होटल खरीदा. हाँ, ये लोग जो मैंने वो किया है
ये सब जगह ऐसे है, मतलब ये खाली में तिहाड़ की, अब तो ऑफिशियली जो है बी क्लास और सी क्लास हमारे यहाँ तिहाड़ में नहीं है, बट डिस्पाइट दैट मैंने इसमें जो लिखा हुआ है कि जो रिच लोग हैं वो अनऑफिशियली सब ये चीज़ें ले रहे हैं, और जगह आप देखोगे वो ऑफिशियली ले रहे हैं सब कुछ, हम तुम्हारे यहाँ तो अनऑफिशियली ले रहे हैं, तभी मैंने लिखा है। सर बट मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि आपने यू आर नॉट नोन टू मिंस वर्ड्स, मुझे लगता है उसकी वजह से आपके बहुत एनिमीज इनसाइड आउटसाइड रहे होंगे, लोगों को आई डोंट थिंक इतने स्ट्रेट फॉरवर्ड जेलर की आदत है यू नो, सो एंड टूवर्ड्स द यू नो लास्ट लेग ऑफ योर करियर द सिस्टम वॉज रियली इन अ वे हार्श टू यू, वेरी हॉस्टाइल, या वेरी वेरी हॉस्टाइल, आई एम श्योर इट स्टिल हर्ट्स, या इट स्टिल हर्ट समटाइम, आई थिंक दैट डिस्पाइट ऑफ माई बींग ऑनेस्ट विद एवरी वन दिस सिस्टम वॉज हॉस्टाइल टू मी बिकॉज आई बिलीव इन डूइंग द जस्टिस विद एवरी थिंग, आई बिलीव टू डू जस्टिस। सर पर फिर बिलीव कैसे, अगर सिस्टम एवरी वन अराउंड यू इज सॉर्ट ऑफ करप्ट एंड नॉट एडहेरिंग टू द रूल, तो आप यू नो एज अ पर्सनल टू पर्सन हु इज यू नो जस्ट स्टार्टिंग हर करियर एंड टू आर यंग व्यूअर्स आई वुड वॉन्ट टू अंडरस्टैंड कि वो कैसे आपका सिस्टम पर इतना बिलीव रहा। फिर भी देखिए क्या है कि जो भी आदमी गलत कर रहा होता है, सपोज जेल के अंदर कोई आदमी चरस लेके जा रहा है क्या नहीं, अब चरस लेके जा रहा है, मैं आंखें बंद कर लूँ या तो मैं ऐसा जेलर हूँ कि मैं उससे हिस्सा ले रहा हूँ तो मैं चरस को अंदर जाने दूँ या मोबाइल को अंदर जाने दूँ, टोबैको को अंदर जाने दूँ, अगर मैं उनके साथ मिक्सअप नहीं हूँ और कई लोग मेरे डर से जो है अंदर नहीं ले जा रहे तो नेचुरली दे विल बी हॉस्टाइल टुवर्ड्स मी। हमारे जेल में बहुत अच्छी एक प्रथा है कि अगर आपने किसी भी डीमोटिवेट करना है किसी ऑफिसर को, आप उसके खिलाफ कोर्ट में लगा दो कि ये जो है बंदा जो है जेल में स्मैक बिकवाता है, ये करता है वो करता है, तो जैसे ही वो लगाएगा कोर्ट में तो जो जज है वो एक सुपर रोल अपना एक वो कर लेता है और वो जेलर को भी एक तरफ खड़ा कर देगा, प्रिजनर एक तरफ खड़ा हो जाएगा और उसकी ऐसी की तैसी वो वहाँ पे कोर्ट में हो जाता है और अगले दिन अखबार में छप जाता है कि ये जेलर जो जेल में स्मैक बिकवाता था क्योंकि इस प्रिजनर ने कंप्लेंट लगवाई है इस प्रिजनर, तो आप सिस्टम को तो अपने देखें हॉस्टाइल कर रहे, पर वो भी देखो अंदर से जानता होता है, सबसे होती है अंदर अंतरात्मा, जो बंदे ने भी आपके खिलाफ कंप्लेंट डाली होती है या आपका स्टाफ है जो गलत है वो जानता होता है कि ये बंदा ठीक है और हम जो जो कुछ कर रहे हैं उनकी आत्मा भी उनको जो है झंझकोरती है कि आप ये गलत कर रहे हैं। मुझे ऐसा लगता है कि तो मुझे देखें जब मैं रिटायर हुआ हूँ तो आई एम विद फुल सेटिस्फेक्शन कि मैंने जो कुछ भी किया है ठीक किया है, और बेशक मुझे चार्जशीट के साथ जो है रिटायर किया तो चार्जशीट में फिर आगे इंक्वायरी हुई, इंक्वायरी अफसर ने लिख दिया कि इसमें जो है वो चार्जशीट देने की कोई ज़रूरत नहीं थी जो जिस बात पे इन्होंने दी है, पर ठीक है, अब जब आपकी राह जो है कठिन है, जब आप शुरू से आप जेल जैसी नौकरी करने के लिए आए थे तो मेंटली आई वाज टोटली अवेयर कि दिस थिंग मे हैपन टू मी, व्हिच इज व्हाई यू कॉल्ड योर डेटिंग एज ओरिएंटेशन। श्योर, या आपकी किताब की शुरुआत होती है चार्ल्स सोबराज से, आपके करियर की शुरुआत भी चार्ल्स सोबराज से, तो मैं चाहूँगा कि आप बताएं कि चार्ल्स सोबराज से कैसे मुलाकात हुई और आपके करियर में उनका कंट्रीब्यूशन क्या था। देखिए चार्ल्स सोबराज से जब पहले चार्ल्स सोबराज का हम नाम सुना करते थे कि चार्ल्स सोबराज जो ऐसे ऐसे जेल में है, पर हमने कभी ये नहीं सोचा था कि कभी जाके मैं उसको एक फेस टू फेस कन्फ्रंट करूँगा, बट इनफैक्ट मुझे जब मैं जेल के अंदर आया तो मुझे कई सारे चेहरे उस टाइम पे जो मशहूर होते थे लोग वो दिखे, तो मुझे एक पहली बार तो विश्वास ही नहीं हो रहा था कि मैं उन चेहरों से जो सुनील बत्रा हो गया, विपिन जग्गी हो गया, कि मैं उन लोगों से कन्फ्रंट कर रहा हूँ, पर धीरे धीरे मैं अपने आप को रियलिटी के उस पर नज़दीक लाया। तो चार्ल्स सोबराज जो है चार्ल्स सोबराज काफ़ी, उससे मैंने एक चीज़ तो सीखी कि जैसे भी हालात में रहो तो आप खुश रहो, अपने आप को एडजस्ट करके चलो। अब देखो उसकी एक हॉबी बन गई है जेल के अंदर रहना, हाँ। पता नहीं कितनी, मेरे ख्याल से वर्ल्ड की यूरोपियन उसकी कंट्री की तो कई जेलों में रहा है वो,
और तिहाड़ में रहा अब नेपाल, उसमें ये उसकी एक हॉबी है और उसको एक तरह का शायद उसकी उम्र इतनी लंबी इसलिए चल रही है कि वो जेल के अंदर है, तो उसने अपने आप को बिल्कुल उसमें अडॉप्ट कर लिया है, उसके जो जेल का क्लाइमेट होता है। तो मैं जब आया था तो मैंने इसको देखा कि एक जेंटलमैन जो है हमारे सामने से गुजर रहा है, जिसने कोट पैंट वगैरह जो है पहनी हुई है, टाई वगैरह लगाई हुई है, ये उसकी खासियत थी। जब भी वो अपने कमरे से निकलता था, जो उसकी सेल है उससे निकलता था, तो कोट पैंट टाई लगा के चलता था। टाई अगर कई बार नहीं भी लगाता था, पर जब कोई कोई जेंडर अपोजिट जेंडर का जो है कोई उनसे मिलने आता था तो वो टाई लगा के निकलता था साहब, उसकी ये उसकी खासियत थी। तो मैंने जब उसको देखा तो मैं खड़ा हो गया, मैंने सोचा शायद ये कोई बहुत बड़ा अफसर है जो कि जेल में इतने कॉन्फिडेंटली घूम रहा है। मैं तो मेरा तो पहला दिन ही था, पहला दूसरा दिन था, तो वो इतने कॉन्फिडेंटली जेल के अंदर घूम रहा था, मैंने सोचा कोई ये जेल का बड़ा अफसर है। तो इनफैक्ट मैं उसको देखा तो मैं खड़ा हो गया, तो उसने वो भाव गया था कि मैं नया आदमी हूँ यहाँ पे। ये बाकी उसकी इंटेलिजेंस इतनी थी, उसको ये तो पता लग ही गया था मैं ऑफिसर यहाँ पे अपॉइंट हूँ। तो उसने मुझे बताया कि आप नए हो यहाँ पे, मैंने उनको बताया हाँ नया हूँ। फिर मैंने उसको अपनी जैसे मैंने किताब में लिखा मैंने अपनी प्रॉब्लम बताई, तो उसने एकदम उस मेरी प्रॉब्लम का जो है सोल्यूशन भी निकाल के ला दिया। आपके करियर की शुरुआत चार्ल्स सोभराज से? हाँ, मेरी करियर की उसमें मतलब ही वॉज वेरी काइंड टू मी, और उसमें देखा है उसने पता नहीं बहुत सारे अफसरों के खिलाफ कंप्लेंटें वगैरह डाली हुई थी, तो मैंने खैर ऐसा कोई काम भी नहीं किया था कि वो मेरे खिलाफ कंप्लेंट डालता, पर ही हैज़ बीन वेरी काइंड टू मी, आई वॉज काइंड टू हिम एंड ही वॉज काइंड टू मी। सुनेत्रा, आपकी ये दूसरी बुक है, सर को आप लंबे समय तीसरी किताब है, सर को आप लंबे टाइम से जानते हैं, तो सर के साथ काम करना कैसा एक्सपीरियंस था ये पूरा? नहीं तो मैं उनको बहुत दिनों से जानती हूँ और हमारा काम जो है वो एक रिपोर्टर का है, तो खबर कैसे निकालते हैं। तो सुनील जी के साथ ये था कि ही इज़ गॉट ग्रेट मेमोरी एंड जो कि बहुत ही अच्छी बात थी ये कि ऑनेस्टी, यू नो, एंड आई थिंक कि जब हम लोगों ने डिसाइड किया था हम किताब लिखेंगे तो मैंने सुनील जी को यही कहा कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि अपने रिटायरमेंट के बाद किताब लिखते हैं, हाँ, लेकिन वो सारी किताब अच्छी तरह अच्छी स्टोरीज नहीं होती। क्यों? क्योंकि सब लोग यही चाहते हैं, स्पेशली सरकारी अफसर, वो यही चाहते हैं कि लिखे वहाँ पे ये, लेकिन मैं तो बहुत ही अच्छा था, मैंने तो बहुत। तो मैंने उनको कहा कि ये किताब लोग तभी पढ़ेंगे जब आप अपने आप को भी ह्यूमन दिखाएंगे, अपनी गलतियाँ भी दिखाएंगे। तो सबसे पहले जैसे कि आपको आपने सोभराज की बात की, वो सबसे पहले चैप्टर से ही वो अपनी वीकनेस दिखाते हैं, तो उससे हमें पता लगता है कि ये तो हमारी तरह ही है, कि हम सबको प्रॉब्लम होती है कि नौकरी के लिए जाओ और कोई करप्ट आदमी मिले वहाँ पे, वो कहता है ये, तो हम भी चला के दिखाने की कोशिश करते हैं, या तो हम भी ब्राइब करते हैं या कुछ, यू नो व्हाट आई मीन, लाइक अ ह्यूमन थिंग। एंड सुनील जी ने भी वही, एंड वो लोग ज़्यादा अगर आप किसी और से कहें ना तो वो थोड़ा सा वाइट वॉश करने की कोशिश करते हैं, ये मत लिखो लोग क्या सोचेंगे। तो जो हमारा जो अग्रीमेंट था ये कि क्योंकि नहीं तो मैं कैसे वैसे एक किताब लिख सकती हूँ, मतलब मैं एक ऐसी किताब लिखना ही नहीं चाहूँगी जिसमें सब कुछ मतलब बोरिंग हो जाता है। फिर अगर आप ये कहें कि अच्छा उसमें ये भी अच्छा हुआ ये भी हो जाए, तो लोग कहेंगे, लोग विश्वास नहीं करना चाहेंगे क्योंकि उनको लगेगा इन्होंने तो सब लोग ही चोर हैं और खुद अपने बारे में नहीं कहा है, आप समझ रहे हैं ना। सो वी हैड टू मेक इट वेरी बिलीवेबल, सो आई वुड कीप पुशिंग हिम कि आप ये बताइए कि आपने कब किया था। तो आपको याद होगा अगर आपने किताब पढ़ी हुई है कि एक जगह में वो ये कहते हैं कैसे उन्होंने किसी को पिटवाया, जो कि लोग कभी एडमिट नहीं करेंगे, बट ही एडमिट्स इट। सो आई थिंक दैट व्हेन ही स्पोक अबाउट रंगा बिल्लास एग्जीक्यूशन, एग्जैक्टली, ही सेड ही वाज एक्साइटेड, आई थिंक दैट वाज वेरी ह्यूमन ऑफ हिम। नो, सो दैट वाज टोटली अनप्रॉम्प्टेड, कि मैंने पूछा भी नहीं, बहुत कुछ तो वो खुद ही बताते हैं, क्योंकि यू नो एंड द थिंग इज इट कांट बी सुनेत्रा की किताब बिकॉज इट्स आई कम विद अ डिफरेंट सेंसिबिलिटी, कि मैं यहाँ पे रिपोर्टर हूँ, मेरे वैल्यूज अलग हैं। तो उनका क्या है वो, और लोगों को पता होना चाहिए कि माय गॉड मैं ऐसे किसी को जानता हूँ, यू नो, कि जो कि वहाँ पे रहते हैं, वेस्ट दिल्ली में रहते हैं, उनकी फैमिली का सोशियोलॉजिकल प्रोफाइल ये है और फिर उनकी वाइफ ऐसी होगी, तो मतलब पूरा जो फ्लैश आउट करना वो मेरा काम था। एंड आई थिंक ही रियली हेल्प विद दैट,
कि वो बिल्कुल ओपन अप हुए, उन्हें मतलब वो जोक्स बताया कि कैसे यू नो कैसे उनकी वाइफ थकी हुई थी उनसे बिल्कुल, मतलब ये क्या है. तो वो आप अगर किताब पढ़े उसको वो फ्रस्ट्रेशन आपको फील हो रहा है कि यू नो कि क्योंकि इतना डार्क है वहाँ पे उनके काम का ये कि घर वाले भी मतलब थक जाते हैं क्या है मतलब. तो वो हमें वो सब शेयर करना बहुत ही मुश्किल काम है, लेकिन सुनील जी ने किया. माय लास्ट लाइन फॉर हिम इज अपने लिए जिए तो क्या जिए. सो टेल अस मोर अबाउट मिस्टर अफजल गुरु. नहीं ये गाना वैसे भी बहुत अच्छा है. देखें ये ना एक कुदरत का अनरिटन रूल है कि जो आप किसी को दे रहे हैं वो आपको मिलेगा. अगर आप किसी को टेंशन दे रहे हैं आपको टेंशन मिलेगी, और अगर आप किसी को प्यार दे रहे हैं तो आपको प्यार मिलेगा. और अपने लिए तो देखो जानवर भी जीते हैं, जानवर जो होता है वो जी रहा है अपने अपने लिए जी रहा है, जैसे कि हम जानते हैं हो सकता है जानवर भी कुछ कर रहा हो. तो हम उनसे डिफरेंट हैं, भगवान ने हमें इतनी सेंसिबिलिटी दी है, हम बहुत कुछ कर सकते हैं अगर हमारी सोच अच्छी है. तो ये वाली चीज़ मेरा तो ये सिद्धांत था ही. तो फिर जब मुझे पता लगा कि इसके अफजल गुरु के लटकाने के टाइम उसने जब ये वाला गाना गाया तो मुझे बड़ा ही अच्छा ये मतलब गाना मुझे पहले भी ये वाला अच्छा लगता था, कभी कभी सुना था, पर उसके बाद मैंने करीब करीब अब तक अगर आज तक का मैं काउंट करूँ तो मैंने 100 बार सुन लिया होगा. तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, मैं जब भी YouTube पे जाता हूँ तो ये गाना जो है सुनता हूँ, बहुत अच्छा लगता है. थैंक यू सर. थैंक यू. थैंक यू. Please like, share and subscribe to NewsBytes. Please share and subscribe to NewsBytes.